हर हर महादेव, जय माता दी। माँ भगवती हम सभी पर अपनी कृपा दृष्टि यूं ही बनाए रखे। इसी आशा के साथ आप सभी कमेंट्स के द्वारा एक सवाल पूछे थे, जिसमें आप सब ने पूछा था कि जो दीपक लगाते हैं उसमें से हल्का सा धुआं उठता है, यह क्या संकेत देता है। इसके साथ ही जोत लगाने के बाद जो फूल बनता है वह भस्म हो जाता है, इसका क्या अर्थ है। कई लोग जो हैं भगवान के प्रति बहुत अधिक प्रेम की भावना रखते हैं, तो वह भक्त जो है कहीं भी अपने प्रभु के प्रति कोई भी ऐसा संकेत मिलता है तो उसका जो है कुछ ना कुछ अर्थ निकालते हैं। यह साक्षात सत्य भी है, क्योंकि दीपक में फूल बनना एक दैवी क्रिया है। भगवान हम सभी को कुछ ना कुछ संकेत दे रहे हैं कि हम आपकी पूजा से प्रसन्न हैं और आपके जीवन के कुछ ना कुछ आपको मार्ग प्रशस्त करवाएंगे, आपको कुछ ना कुछ शुभ सूचक मिलेंगे। इसके साथ ही प्रत्येक भक्त जो है अपने भगवान के प्रति गहरी आस्था रखता है। ऐसे में भगवान के कोई भी संकेत हो, उनका जो उसे अर्थ जो है जानना आवश्यक होता है। मन में कहीं ना कहीं एक ऐसी भावना जागृत होती है कि हमारे प्रभु हमसे क्या कहना चाहते हैं। तो इसी संदर्भ में यह 2 सवाल आए थे। सबसे पहले इस सवाल का जवाब जान लेते हैं देर न करते हुए। जोत जलाने के बाद फूल बनता है जब, उसका भस्म हो जाना क्या संकेत है। इसका एक यही संकेत होता है, जैसे कि गीता जो श्रीमद् भगवत गीता है, उसमें अगर उससे जो है रोज एक एक श्लोक भी, हिंदी आप संस्कृत में अच्छे से नहीं पढ़ पाते, कोई दिक्कत नहीं है, हिंदी भी उसके एक एक श्लोक का गहरा अर्थ निकाल के देख लिया जाए तो जीवन की किसी भी समस्या का अंत होना निश्चित है। तो वहीं पर इसका आप सब जैसे कि भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, जिस व्यक्ति ने धरती पर जन्म लिया है उसका अंत होना निश्चित है, अर्थात उसकी मृत्यु होना निश्चित है। जैसे भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं जो है श्रीमद् भगवत गीता की रचना करने के लिए और मनुष्यों को एक सही मार्ग दिखाने के लिए धरती पर जन्म लिया था। श्री रामचंद्र जी ने हम सभी को एक सही मार्ग दिखाने के लिए धरती पर जन्म लिया था। उसी प्रकार से उन्होंने उसके पश्चात जब वह कार्य सफल हुआ अपने देह को त्यागा था। ठीक उसी प्रकार से दीपक में फूल बनने के बाद भगवान हमें दर्शन दे रहे हैं और हमें अपने साथ होने का एहसास दिला रहे हैं। उसके पश्चात धीरे धीरे कोई भी कार्य हो वह अपने पूर्णता में आता है और गायब हो जाता है, अर्थात वह भस्म हो जाता है। ये एक तरह की क्रिया है। इसमें किसी तरह का नकारात्मकता मत निकालिए, मन में कोई भी शंका की आवश्यकता नहीं है। जिस प्रकार से प्रकृति फूल बनाती है और वह धीरे धीरे पूरी तरह से खिलता है और उसके बाद अपने पेड़ से नीचे गिरता है, अर्थात झड़ता है और धरती पर समाहित हो जाता है, ठीक उसी प्रकार से भी जोत जलने के बाद भस्म हो जाना एक दैवी क्रिया है, एक प्राकृतिक क्रिया इसे ले सकते हैं। जैसे फल इत्यादि उत्पन्न होते हैं, कोई भी जीव हो इस धरती पर प्रकट होता है, वह ठीक अपनी पूरी क्रिया अर्थात अपना पूरा कार्य खत्म करके धीरे धीरे जो है अपनी दैनिक कार्य से निवृत्त हो जाता है, कहने का अर्थ है। ठीक उसी प्रकार से यह क्रिया भी है। फूल बनने के बाद वह भस्म हो जाना यह एक स्वाभाविक क्रिया है। बस फूल बन रहा है यही काफ़ी है। भगवान हमें संकेत दे रहे हैं। इसके बाद उन्हें हाथ जोड़कर अपनी जो भी गलती हुई है उसके लिए माफ़ी मांगिए और अपनी मनोकामना को पूर्ति के लिए प्रार्थना कीजिए। बस यही इसका अर्थ है। मन में कोई शंका लाने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद दीपक लगाने के बाद धुआं सा हो जाना, आप सभी का यह भी एक सवाल आया था, क्योंकि प्रत्येक भक्त के मन में यही होता है कि कहीं गलती तो मुझसे कुछ नहीं हो रही है, आखिर इसका क्या अर्थ है। ऐसे में जब शास्त्र तो यही कहता है कि दीपक जब लगाते हैं तब उसकी बाती में से कभी भी चढ़ की आवाज़ ना आने पाए और साथ ही बहुत अधिक धुआं जो है दीपक की बाती में नहीं उठने पाए। आप सभी जानते ही हैं, जब अग्नि का स्वरूप होता है तब जो है उसमें से धुआं उठता है। कभी भी दीपक की बाती में से बहुत अधिक धुआं उठना अच्छी बात नहीं होती। इस बात का ध्यान रखिए कि कहीं घी में मिलावट तो नहीं है, कहीं आप सरसों के तेल और तिल के तेल में यूज़ कर रहे हैं बाती के लिए, तो इस कारण तो धुआं नहीं है। कहीं बाती जो है मिलावट की नहीं है, क्योंकि रुई के अलावा कई सिंथेटिक वस्तुएं जो है आजकल मिला दे रहे हैं, मिलावट का दौर है। ऐसे में आप सभी को डरने की आवश्यकता नहीं है। बस दोबारा जब दीपक प्रज्वलित करें तो यह ध्यान रखें कि कहीं उसमें से इस तरह की कोई चढ़ की सी आवाज़ ना आए और शुद्धता का सभी को पूर्ण रूप से ध्यान रखना है। यह इस तरह से कुछ संकेत होते हैं, इसमें कोई डरने की बात नहीं है। बस उस चीज़ में कुछ अशुद्धता हो सकती है, कुछ मिलावट हो सकती है, हो सकता है रुई मिलावट की हो सकता है घी मिलावट का हो, तो कहीं भी मन में कुछ भी आशंकित होने की आवश्यकता नहीं है। इस तरह से आप सभी के कुछ सवालों के जवाब मिल गए होंगे। वीडियो हेल्पफुल रही हो तो हर हर महादेव लिखना ना भूले। जय शिव शंभू, जय माता दी।